महाराष्ट्राच्या राजकारणात सध्या एका वादग्रस्त वक्तव्यामुळे मोठी खळबळ उडाली आहे वारकरी संप्रदायासारख्या शेकडो वर्षाच्या परंपरेवर समाजवादी पक्षाचे नेते अबू आझमी यांनी केलेल्या विधानामुळे नवा वाद निर्माण झाला आहे या वक्तव्यामुळे दोन समाजात तेढ निर्माण होण्याची शक्यता व्यक्त होत असून यावर आता विविध प्रतिक्रिया उमटत आहेत अबू आझमी जो है सस्ती लोकप्रियता चाहिए काम हो रहा है जिन लोगों ने उनको जिता के लाया उनके काम से बहुत उनसे अपेक्षा है तो इस टाइप के बयान देख महाराष्ट्र के विकास को ब्रेक लगाना और महाराष्ट्र में तेड़ निर्माण करना ये बिल्कुल ठीक नहीं है क्योंकि जो ये वारी परंपरा है ये आज की नहीं है पिछले कम से कम 700-800 सालों से ये चलती आ रही है तो किसी भी धर्म के बारे में बोलना ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है अगर हमारे पास ऐसी कोई कंप्लेंट आती है तो हम सेक्शन 10 के अंदर अबू आज़मी जी को नोटिस देंगे बुलाएंगे और उस उनके बयान के उनके वक्तत्व के कारण अगर कोई महाराष्ट्र में दंगा होता है तो हम नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में उनके खिलाफ गुना भी दाखिल करवाएंगे देखिए हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस जी ने क्लियर शब्दों में कहा है कि ऐसे लोगों के तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देना चाहिए उनके बारे में बोलना हमारा लेवल भी नहीं हमारी सरकार का भी लेवल नहीं जो काम नहीं करते सिर्फ और सिर्फ बातें करते तो ऐसे लोगों पे ज्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए हाँ लेकिन एक चीज जरूर है कि ऐसे व्यक्तित्व से अगर कुछ महाराष्ट्र में अशांति फैलती है तो इसका संज्ञान लिया जाएगा और ऐसे किसी भी व्यक्ति को किसी भी पार्टी का व्यक्ति हो तो उसको बिल्कुल छोड़ा नहीं जाएगा नोटिस देगा उनको, उनको उनसे पूछा जाएगा सेक्शन टेन के अंतर्गत कि भाई आपने ऐसा ऐसा भाषण क्या सोच के दिया किसके बोलने पर दिया या सर्व घडामोडीवरून एक गोष्ट स्पष्ट होते की महाराष्ट्रासारख्या शांतताप्रिय राज्यात अशा प्रकारची वादग्रस्त विधाने समाजात अशांतता निर्माण करू शकतात वारकरी संप्रदायाची परंपरा ही महाराष्ट्राची शान आहेत आणि त्यावर अशा प्रकारे टीका करणे कितपत योग्य आहे का हा प्रश्न आता या निमित्ताने उपस्थित होतो आता पाहणे महत्त्वाचे ठरेल की अबू आजमींवर काही कारवाई होते का आणि या वादग्रस्त विधानामुळे पुढे राजकीय परिणाम काय होतात